अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो मेरे पास गाड़ी मौजूद है ये पाकिस्तानी आल्टो है। और इस गाड़ी में एक फ़ॉल्ट है। गाड़ी वालों के साथ मैंने खुद ड्राइव की है बैठ के। और गाड़ी वाले जब ड्राइव पे जाते हैं, हल्की सी ब्रेक के ऊपर पाँव रखते हैं तो गाड़ी के अंदर से बहुत बुरी किस्म की आवाज़ आती है। जब पाँव दबाते हैं ब्रेक के ऊपर, मुकम्मल पाँव जब दबा लेते हैं तो गाड़ी के अंदर से बहुत ज़्यादा भयानक किस्म की आवाज़ आती है। तो गाड़ी वाले बता रहे हैं कि जी न्यू ब्रेक शूज़ हमने फ़िट करवाए हैं 3-4 दिन पहले, आप देख सकते हैं। और उसके बाद से कहते हैं आवाज़ ये स्टार्ट हुई है। उससे पहले ये आ रही थी, कहते हैं कम थी, मगर उसके बाद से ये ज़्यादा आने लग गई है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर से हमने फ़ॉल्ट निकाला क्या है। पुराने ब्रेक शूज़ जो थे हमने इसके निकाल लिए बाहर, जबकि ये इसके न्यू डिस्क पैड भी हमने ब्रांड में मंगवा लिए हैं। और जबकि ये इसके पुराने डिस्क पैड भी हमने निकाल लिए हैं। ये आप देखिए, पुराने और नए में फ़र्क देखिए आप। ये देखिए, ये ब्रांड न्यू है जबकि वो पुराना था पहले वाला। गाड़ी वाले बड़े तंग थे जी इस आवाज़ से। तो बता रहे थे कि जी जिससे हमने ऑयल चेंज करवाया उसी से हमने ब्रेक शूज़ भी चेंज करवा लिए। और गाड़ी वालों ने तो अपनी तरफ से तो अच्छी क्वालिटी के ब्रेक शूज़ डाले हैं, मगर गाड़ी की जो ब्रेक शूज़ हैं इसकी क्वालिटी में बहुत ज़्यादा फ़र्क था। और ये मुकम्मल ड्रम के अंदर ये टच भी नहीं हो रहे थे, जबकि हो सकता है मैं आपको दिखाऊं इस वीडियो में। ये देखिए, ये पुराने ब्रेक शूज़ जो भी हमने निकाले हैं, पुराने तो नहीं कह सकते, 3-4 दिन पहले इन्होंने न्यू डाले हैं। और ये टेढ़े ब्रेक शूज़ हैं, जबकि ये ओरिजिनल तो इसके नहीं है, मगर बहुत अच्छी हमने कंपनी के मंगवाए हैं। और ये अब हम गाड़ी के अंदर फिट करेंगे। और गाड़ी वालों को बताना था कि उसने सिर्फ ब्रेक शूज़ ही नहीं डाले, जबकि इसके ड्रम को टूल भी लगवाया। दोनों इसके जो ड्रम है दोनों को टूल लगवाया। और टूल लगवाने के बावजूद भी गाड़ी के अंदर से आवाज़ नहीं जा सकी। तो फॉल्ट में हमने इसका पकड़ लिया है और फॉल्ट भी आपके साथ शेयर करते हैं। फॉल्ट इसका, आपके पास अगर किसी किस्म की ऐसी गाड़ी आ जाती है फॉल्ट के लिए, तो आप इसके साथ क्या करेंगे। जबकि हमने पुराने ब्रेक शूज़ इसके हमने निकाल दिए और न्यू जो हमने ब्रेक शूज़ इनसे मंगवाए हैं हमने गाड़ी के अंदर फिट कर लिए हैं, अच्छी कंपनी के। तो ये हमारी फ़िटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए, हमारे माशाल्लाह से न्यू ब्रेक शू की फ़िटिंग मुकम्मल। ये देखिए, जो इसके पुराने किसी ने जो ब्रेक शूज़ पहले फ़िट किए हुए थे ना 3-4 दिन पहले, वो ब्रांड न्यू कह के तो उन्होंने फ़िट किए, मगर वो ब्रेक शूज़ टेढ़े थे। और जब गाड़ी का ब्रेक शूज़ टेढ़े होते हैं ना तो गाड़ी के अंदर से आवाज़ नहीं जाती, क्योंकि जब तक वो ड्रम को पूरा ग्रिप नहीं करेगा तो उस वक्त तक ये आवाज़ जा नहीं सकती। हाफ टच होने से ये आवाज़ आती है। तो जब आप ब्रेक शूज़ इस आवाज़ के लिए खोलें तो आप चेक करें कि कहाँ कहाँ से टच हो रहा है। और ब्रेक शूज़ अच्छी नस्ल के डालें गाड़ी के अंदर। कभी भी आप लो क्वालिटी के ब्रेक के ऊपर आप रिस्क ना लें, क्योंकि ये ब्रेक का सारा दारोमदार ब्रेक शूज़ के ऊपर होता है। इसी तरह से हमने इसके डिस्क पैड भी अच्छी कंपनी के हमने मंगवा के गाड़ी के अंदर फिट कर लिए हैं। सिर्फ दिखाने का मकसद कोई इतना ख़ास ये नहीं था कि हम किसी को डिग्रेड कर रहे हैं। सिर्फ हम बता ये रहे हैं कि इसमें किसी की गलती नहीं है। बस फ़र्क इतना है कि आप गाड़ी के अंदर जब भी सामान डालें कोई भी, तो गाड़ी के अंदर सामान अच्छी कंपनी का, अच्छी क्वालिटी का डालें। क्योंकि मसला बाद में सिर्फ आप भी झेलते हैं और आपको ही मसला होता है। तो और गाड़ी भी आपने खुद ही चलानी है, तो गाड़ी के ऊपर ज़रा अच्छा सामान लगा लें, तो गाड़ी भी माशाल्लाह से आपकी अच्छी रिस्पांस देगी और गाड़ी चलने में भी किसी किस्म का कोई मसले मसाइल नहीं करेगी। ये आप देखिए, ब्रांड न्यू और ओल्ड में कितना फ़र्क है इसकी डिस्क पैड्स में। ये मैं अगर आपको बराबर रख के दिखाऊं तो ये देखें कितनी डाउन हो चुकी है पुरानी, और आप ब्रांड न्यू का फ़र्क देखिए। इसी तरह हमारी तमाम फिटिंग मुकम्मल हो चुकी है गाड़ी की। तो हम आपसे अब चाहेंगे इजाज़त। हमारी तमाम वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कार एक्सपर्ट 512 को सब्सक्राइब करते रहें, और ताकि हमारी तमाम तर वीडियो आप तक पहुंचती रहें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।